दुनिया की तीन ऐसा सबसे अमेजिंग छोटी आरसी बाइक बाइक बताऊंगा हम कि आपको इतनी दिखाने जा छोटी रहे हैं है कि दोस्तों, जो कि लगेगा कि दुनिया में आपने खिलौना है, कभी देखा लेकिन नहीं होगा। चलती बिल्कुल ऐसा असली वीडियो बाइक जैसी है और लास्ट जानदार वाला तो होने इतना वाला है कि खतरनाक जो है कि कि आप देखने वाला देख के बस बोलिएगा देखता ही रह वाह जाएगा। क्या बात है। तो लेकिन वीडियो वीडियो शुरू करने स्टार्ट से पहले करने तुम से एक पहले बॉय आप हो तो लड़के वीडियो हैं को तो लाइक लाइक करो करिए, और तुम लड़की एक हैं तो गर्ल हो तो सब्सक्राइब चैनल को करिए, कुछ सब्सक्राइब कर नहीं देना। किया तो मिल रेड जाएगी स्टंट कुछ बाइक और जो है। ये देखने में वाला एकदम बाइक आपको रियल गजब बाइक जैसी स्टैंड लगती है, लगता है, लेकिन असल में जो एक कि पूरा रिमोट से उछल चलने कूद वाली डांस बाइक फांस है जो करके बैलेंस नाच नूच के बनाकर जो है स्टंट पूरा करती रख है, दे रहा है। देखे बिल्ली हैं मारती भाई, है गजब और का गिरती स्टंट नहीं है। है। ये देखने में ये इतनी वाला असली इसका लगती है बैलेंसिंग देख कोई रहे हैं, यकीन ही नहीं रिमोट से करेगा चलता है कि लेकिन दुनिया का बैलेंसिंग सबसे